हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। क्या आपको पता है कि हमारे मदरलैंड इंडिया में टोटल कितनी लैंग्वेजेस बोली जाती है। इंडिया में टोटल कितनी डिस्ट्रिक्ट है, कितनी सिटीज़ है, टोटल नेशनल हाईवे कितनी है। ऐसा ही कुछ अमेजिंग इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहिए ये वीडियोस और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे मदरलैंड इंडिया में टोटल 23 लैंग्वेजेस बोली जाती है। ये 23 लैंग्वेजेस है हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, असमी, डोगरी, गुजराती, कनाडा, कश्मीरी, कोंकणी, बोरो, मैथिली, मलयालम, मराठी, नेपाली, मैतेई, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, साँवताली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू। ये तो आपको पता ही होगा कि हमारे देश में टोटल 28 स्टेट है, लेकिन क्या आपको ये पता है कि टोटल कितनी डिस्ट्रिक्ट है। चलिए मैं ही बता देता हूँ। हमारे देश में टोटल 748 डिस्ट्रिक्ट है। क्यों चौंक गए ना। तो सोचिए इन 748 डिस्ट्रिक्टों में टोटल कितनी सिटीज़ है। टोटल टाउन्स और सिटी मिला के 7,935 है। और क्या आपको ये पता है कि इंडिया में टोटल कितनी नेशनल हाईवे है। हमारे भारत में टोटल 87 नेशनल हाईवे है। इन सारे हाईवेज को मेजर किया जाए तो सारे हाईवेज का टोटल लंबाई 1,15,435 किलोमीटर होगा। हालांकि अभी भी कुछ ऐसे हाईवेज है जो अभी तक बन के तैयार नहीं हुआ। इन सब के बाद आते हैं रेलवे स्टेशन। हमारे देश में टोटल रेलवे स्टेशन 7,325 है। और पूरी देश में टोटल ट्रेन की बात की जाए तो यहाँ टोटल 13,169 एक्सप्रेस और लोकल ट्रेन है। और इंडिया रेलवे का रेलवे ट्रैक की बात की जाए तो भारतीय रेलवे का ट्रैक 1,15,000 किलोमीटर के विशाल क्षेत्र में फैला हुआ है, जो इसे एशिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क और पूरी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क बनाता है। इन सब का बात हो रही है तो रेलवे ब्रिजेस को क्यों छोड़ा जाए। पूरी देश में इंडियन रेलवे का 1,33,160 ब्रिजेस है। आप में से कई लोगों ने हवाई जहाज़ों से सफ़र तो किया ही होगा। क्या आप जानते हैं भारत में टोटल कितनी एयरपोर्ट है। भारत में इंडिगो के पास कुल 261 एयरक्राफ्ट है और एयर इंडिया के पास कुल 127 एयरक्राफ्ट है। वही एयरपोर्ट की बात की जाए तो भारत में टोटल 153 एयरपोर्ट है, जिनमें से 114 एयरपोर्ट कमर्शियल में यूज़ होते हैं। ऐसा ही कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो फिर मिलेंगे कुछ अमेजिंग वीडियो के साथ। जय हिंद।